हर पहलू जिंदगी का यादगार होता है। आवाज हो या शख्सियत, दिल और दिमाग पे असर छोड़ देता है। मैं कबीर, देवी बंदिता की लिखी हुई कहानी आवाज के साथ आपके सामने पेश हो रहा हूँ। शाम का वक्त था। पार्क में बच्चों के वो मस्ती भरी चीखने चिल्लाने की आवाज और इवनिंग वॉक करते हुए वो बेजान जूतों की आवाज। कितनी अंतर थी वो दोनों आवाजों में। एक आवाज में उस पल को जी लेने की खुशी और दूसरी आवाज में कुछ हासिल करने की कोशिश। नीलिमा पार्क के एक बेंच पे बैठकर सबको निहार रही थी, मानो कि जैसे वो एक ही पल में सबकी जिंदगी जी लेना चाहती हो। तभी एक जानी पहचान सी आवाज सुनाई दिया। वो उस आवाज को ढूंढने की कोशिश ही करती कि दूसरी ओर गुंजन की आवाज सुनाई दी। गुंजन, नीलिमा के 4 साल की बेटी। मम्मी, थक गई हूं, अब घर चलो। नीलिमा गुंजन की ड्रेस ठीक करते हुए गेट की ओर चल पड़ी। यही नीलिमा की हर रोज की कहानी थी। हर रोज शाम वो अपनी प्यारी सी बेटी को साथ लेके पार्क आती और सबको निहारती रहती, मानो 32 साल की नीलिमा उसी पार्क में 4 साल और 50 साल की नीलिमा को तलाश रही है। हर रोज की तरह आज भी नीलिमा अपनी गुंजन को साथ लेके पार्क आई थी। कभी दूसरों बच्चों की भीड़ में अपनी गुंजन को ढूंढती, तो और कभी किसी दूसरे में खुद को। लेकिन आज नीलिमा और किसके तलाश कर रही थी? वो आवाज जिसको वो बहुत दिनों से जानती थी लेकिन पहचानती नहीं थी। उसी आवाज की पीछा करते हुए नीलिमा एक जगह पे आके रुक गई। उसे थोड़ी देर में फ्रेमलेस चश्मे एक शख्स बच्चों को गोल्डन एग वाली कहानी सुना रहा था। उसके चारों तरफ बच्चों की भीड़ लगी रहती थी। एक कहानी खत्म होने के बाद दूसरी कहानी सुनाने के लिए वह जिद कर रहे थे और वो आगे ही कुछ बोलता, उसकी नजर नीलिमा के ऊपर रुक गई। वो नीलिमा को देखकर हैरान हो गया। नीलिमा को कुछ समझ में नहीं आ रही थी। क्या यही आवाज है जो एक दिन उसकी धड़कन की आवाज हुआ करती थी? वो आगे कुछ सोच ही पाती कि वो शख्स बोला, जी मैम, आपको कुछ चाहिए? नीलिमा सर हिला के ना बोली, फिर कहानी अच्छी थी बोल के चली गई। अगले ही दिन गुंजन से ज्यादा नीलिमा को पार्क जाने की जल्दी थी। सुबह से वो शाम होने की राह देख रही थी। शाम होने ही नीलिमा अच्छे से सज सवर के गुंजन को लेकर पार्क चली गई और पहुंचते ही फिर से वही आवाज को तलाशने लगी। क्या वो आवाज समीर का है? वो समीर जिसे आज तक नीलिमा देखी ही नहीं। वो समीर जो अपने बदमाश दोस्तों के बातों में आकर नीलिमा को रॉन्ग नंबर बन के कॉल किया था। नया नया मोबाइल का जमाना था। नीलिमा भी उस रॉन्ग नंबर को राइट नंबर करने की कोशिश में लग गई थी। 20 साल की उम्र थी। वो उम्र जिस उम्र में हर गलत चीज सही लगने लगती है। 2 महीनों बीत गए थे दोनों की बात करते हुए। नीलिमा मिस्ड कॉल करती और समीर उस मिस्ड कॉल का इंतजार। रिश्ता अनजान था लेकिन एक दूसरे को अच्छे से जान गए थे। नीलिमा हर सुबह कॉल करके समीर को कॉलेज के लिए जगाती और समीर हर रात को नीलिमा को एक कहानी सुनाता। समीर नहीं चाहता था कि उसका रिश्ता एक झूठी बुनियाद पर टिकी रहे, इसीलिए वो नीलिमा को सब सच बता दिया। वो रॉन्ग नंबर पे कॉल नहीं किया था। उसको ये नंबर उसका एक दोस्त दिया था। ये सुनकर नीलिमा चौंक गई और गुस्से में फोन कट कर दी और फिर कभी बात ना करने की ठान ली। लेकिन कहीं ना कहीं समीर उसके दिल में उतर चुका था। उसने फिर से कोशिश भी की थी
लेकिन समीर का नंबर नॉट रीचेबल बता रहा था। समीर खो गया था जहां मिला था। आज फिर से इतने दिनों के बाद वही आवाज नीलिमा की कानों में गूंज रही थी। क्या ये समीर है? नहीं, आवाज से भला कौन किसी को जान सकता है? यह आवाज और किसी का भी तो हो सकता है। यही सोच रही थी कि वही आवाज फिर से गूंजने लगी। एक लड़की थी नीलिमा और एक लड़का था समीर। यह सुनकर नीलिमा की धड़कन तेजी से धड़कने लगी। वो तेजी से वो शख्स की ओर भागने लगी। आवाज और किसका हो सकता है, लेकिन ये कहानी और किसका कैसे हो सकता है? नीलिमा को देखकर समीर चुप रह गया। फिर हंस के बच्चों को बोला। नीलिमा थोड़ी नकचड़ी थी, इसीलिए कहानी शुरू होने से पहले खत्म हो गई। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं एक और नई कहानी और नई किरदारों के साथ। कबीर को आज्ञा दीजिए। शिकवा नहीं तेरे बिना जिंदगी भी, लेकिन जिंदगी तो नहीं, जिंदगी नहीं, जिंदगी नहीं, जिंदगी नहीं, तेरे बिना जिंदगी से शिकवा तो नहीं। शिकवा नहीं, शिकवा नहीं, शिकवा नहीं। सुनो आरती, ये जो फूलों की बेलें नजर आती हैं ना, दरअसल ये बेलें नहीं है, अरबी में आयतें लिखी हैं। इसे दिन के वक्त देखना चाहिए, बिल्कुल साफ नजर आती है। दिन के वक्त ये सारा पानी से भरा रहता है। दिन के वक्त जब ये फुहारे कहाँ आ पाऊंगी मैं दिन में? ये जो चांद है ना, इसे रात में देखना, ये दिन में नहीं निकलता। ये तो रोज निकलता होगा। हाँ, लेकिन बीच में अमावस आ जाती है। वैसे तो अमावस 15 दिन की होती है, लेकिन इस बार बहुत लंबी थी। 9 बरस लंबी थी ना। तेरे बिना जिंदगी से कोई
शिकवा तो नहीं, शिकवा नहीं, शिकवा नहीं, शिकवा नहीं। तेरे बिना जिंदगी भी लेकिन जिंदगी तो नहीं, जिंदगी नहीं, जिंदगी नहीं, जिंदगी नहीं। जो कह दो तो आज की रात चांद डूबेगा नहीं, रात को रोक लो। तुम जो कह दो तो आज की रात चांद डूबेगा नहीं, रात को रोक लो। रात की बात है और जिंदगी बाकी तो नहीं। तेरे बिना जिंदगी से कोई शिकवा तो नहीं, शिकवा नहीं, शिकवा नहीं, शिकवा नहीं। तेरे बिना जिंदगी भी लेकिन जिंदगी तो नहीं, जिंदगी नहीं, जिंदगी नहीं, जिंदगी नहीं। तेरे बिना जिंदगी से शिकवा तो नहीं। छूकर मेरे मन को किया तूने क्या इशारा, बदला ये मौसम लगे प्यारा जग सारा।